अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा रैक फ्रीज़र या कोल्ड स्टोर के यूनिट के बारे में। ये एक -18 का सिस्टम है फ्रीज़र का। इसमें 3 कंप्रेसर लगे हुए हैं। 25 HP का एक कंप्रेसर है। 3 कंप्रेसर की कैपेसिटी एक ही सिस्टम में लगी हुई है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये आइस हो रही है, आइस फॉर्मेशन सक्शन के कंप्रेसर की तरफ हो रही है, ये दोनों कंप्रेसरों में सिस्टम में। तो इसका बेसिकली बताने का मकसद ये है कि मेन रीज़न 3 है। सबसे पहले तो ये है कि एवोपरेटर में आइस फॉर्मेशन हो जाएगी, आइस बिल्ड हो जाएगी, आइस ज़्यादा हो जाएगी, तो उसकी वजह से जो है एवोपरेटर में लिक्विड फॉर्म वेपर में चेंज होने के बदले लिक्विड फॉर्म में ही, लिक्विड एवोपरेटर से जब वापस आता है वेपर में, तो वो लिक्विड फॉर्म में ही आ रहा होता है ज़्यादा क्वांटिटी में। इस वजह से यहाँ आइस बिल्ड होना शुरू हो जाती है। दूसरा इसका रीज़न ये है कि इसका एक्सपेंशन वाल्व फॉल्टी हो जाता है, उसकी वजह से भी आइस आती है। तीसरा एक और रीज़न है, अगर इस सिस्टम में हीट एक्सचेंजर लगा हुआ होता है तो वो भी फॉल्टी हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ आइस होना शुरू हो जाती है कंप्रेसर के ऊपर। नॉर्मली जो है इस पर आइस नहीं होती, नॉर्मली ये सेक्शन जो है चिल्ड होता है, हल्का सा ठंडा होता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये करना है कि अगर एवोपरेटर में आइस ज़्यादा बिल्ड हो गई है, ज़्यादा आ गई है, तो आप सिस्टम को कट ऑफ कर दें और आइस जो है मैन्युअली वाटर से क्लीन कर दें, रिमूव कर दें, वाटर से उसको मेल्ट कर दें। और इसका एक मेन रीज़न ये भी होता है कि इसके डिफ्रॉस्ट हीटर फॉल्टी हो जाते हैं। उनमें से जैसे 5 या 6 डिफ्रॉस्ट हीटर लगे हुए होते हैं इंडोर एवोपरेटर में, कि एवरेज 6 आवर डिफ्रॉस्ट पे आए, या 4 आवर के बाद डिफ्रॉस्ट पे आके ये कूलिंग प्रोसेस कट ऑफ हो जाता है और हीटर ऑन हो जाते हैं और ऑपरेटर की आइस ऑटोमेटिकली मेल्ट हो जाती है। तो उसको चेक करने के लिए कि हीटर वर्क कर रहे हैं या नहीं, तो उसके लिए हम इलेक्ट्रिकल पैनल पे चलते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये कंट्रोलर है इसका, इसके लिए ये कंट्रोलर यूज़ किया गया है कट ऑफ करवाने के लिए कूलिंग प्रोसेस को। उसके बाद डिफ्रॉस्ट के लिए इसको हम चाहें तो मैनुअल डिफ्रॉस्ट पे करके देख सकते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले क्लैममीटर का यूज़ करेंगे। क्लैममीटर यूज़ करते हुए हमने सबसे पहले हम क्लैममीटर का यूज़ करेंगे। हम क्लैममीटर यहाँ हमने अटैच कर दिया है एम्स पे रख के। ये आप देख सकते हैं हीटर के कॉन्टेक्टर है, ये हीटर का एवोपरेटर हीटर का कॉन्टेक्टर है, ये अभी कट ऑफ है। तो जैसे ही मैनुअली डिफ्रॉस्ट करेंगे तो ये हीटर ऑन हो जाएगा। तो मैनुअल डिफ्रॉस्ट करने के लिए अप एरो है, अप एरो को हम 5 सेकंड प्रेस करके रखेंगे, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली डिफ्रॉस्ट पर आ जाएगा। ये देखें आप डिफ्रॉस्ट पर आ गया और डिफ्रॉस्ट इंडिकेशन यहाँ से देखें ये ब्लिंक कर रही है लाइट। तो ये देखें आप देख सकते हैं ये कॉन्टेक्टर डिफ्रॉस्ट पर ऑन हो गया है और हीटर ऑन हो गया है। हम यहाँ से इसके एम्प्स चेक कर सकते हैं, ये एम्प्स ले रहा है या नहीं। अगर हीटर पूरे वर्किंग कर रहे हैं तो एम्प्स शो कर रहा होगा, लेकिन अगर हमने इसके एम्प्स कंफर्म करना है तो उसके लिए कि कौन सा हीटर ख़राब है या नहीं है, इनमें से समटाइम क्या होता है कि 5 या 6 हीटर है तो 1 या 2 हीटर फॉल्टी हो जाते हैं। उसके लिए हमें एग्जैक्ट श्योर करने के लिए इसके एवोपरेटर पर जाकर डिफ्रॉस्ट पे रख के डिफ्रॉस्ट ऑन करके इसके एवोपरेटर पे जाके इंडिविजुअल जो है हीटर के एम्प्स चेक करेंगे। तो जो हीटर अगर एम्प्स शो नहीं कर रहा होगा तो समझे वही फॉल्टी है। तो उसके बाद जो है हम वो हीटर को रिप्लेस कर देते हैं और दोबारा डिफ्रॉस्ट पे डाल के चेक कर लेते हैं और आइस का प्रोसेस जो है वो मेल्ट हो जाता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।